जिम करने से बॉडी बिल्डर बन गया। इस सिटी का सबसे बड़ा राजा हूँ, मेरे को कोई नहीं हरा पाएगा। हाँ मालिक कहाँ पे हो? जल्दी मेरे पास आओ, आपकी कार चोरी कर ली है कुछ ज़ॉम्बियों ने। अरे सुबह सुबह कौन चिल्लाने लग गया? अच्छे से मेरे को जिम भी नहीं करने देते साले। कौन है बे घर के बाहर? कौन है? मालिक मैं हूँ, आपकी कार चोरी हो गई मालिक। कुछ ज़ॉम्बियों ने मेरे ऊपर हमला कर आपकी कार को ले गए हैं। अरे उन सालों की इतनी हिम्मत, उन सारे ज़ॉम्बियों को अभी मार के आता हूँ, अभी मजा चखाऊंगा। सालो तुमने मेरी कार चोरी कर ली। ओ रही मेरी कार, अभी बताऊंगा किन किन ने चोरी करी थी। जल्दी बताओ मेरे को, अन्नी एक एक को मार डालूंगा। अबे बॉडी बिल्डर, मैंने चुराई थी तेरी कार। आई मम्मी, अभी बुलाता हूँ अपने घर वालों को, अभी तुझे पकड़वाता हूँ साले हल्क, अभी रुक। अबे जिसको चाहे उसको बुला ले मेरे सामने, मेरी कार चोरी मत कर लेना अब से। मेरे को इन्होंने ही मारा था, इस हल्क ने ही मारा था मेरे को, मार दो इसको। ये हल्क तो बहुत पावरफुल है, इसने तो हमको भी मार डाला। अगली बार सोच मत लेना पंगा लेने का, और मेरी कार चोरी भी मत कर लेना। अब सीधे घर चलता हूँ जल्दी से, ठीक है? अच्छे से मेरे को जिम भी नहीं करने देते साले लोग। अगली बार तो मेरी कार चोरी कर ली है, अगली बार एक एक को मारूंगा। अच्छे से ध्यान रख लेना, अगली बार मेरी कार चुरा मत लेना। पूरे बहुत महंगी है, एल्विस भाई की पोर्च गाड़ी है ये। वाओ मालिक आ गए कार लेके। अरे हाँ, अब के तो ले आया कार। अबे ये फिर से ज़ॉम्बी आ चुका है, ये अल्ले साले बार बार आ रहा है मेरे घर कार चुराने। अब अच्छे से देख के रखना मेरी कार को, कोई ज़ॉम्बी आ ना पाए। अब मैं जिम कर लेता हूँ जल्दी से ऊपर जा।